Hello students, welcome to AimAt Shiksha. Today we are going to start our new topic, understanding circles. In this video we will cover radius and diameter of the circle, chord, segments, sector, tangents of the circle and arcs of the circle. So let's start. Here, first of all we are going to understand what is circle. Circle is a round plane figure whose boundary consists of a points equidistant from a fixed point called center. So we can say circle एक ऐसी गोल figure है जिसकी boundary पे जो जितने भी points आएंगे they will equidistant from a fixed point called center. जो उसका center है उससे वो equal ही distance पे रहेंगे. So as we can see in this figure, if this is the center of the circle, then all points on this boundary will be equidistant from the center. So यहाँ पे जितने भी points होंगे इसकी पूरी boundary के ऊपर, so वो सब equidistant होंगे from the center. So center की अगर हम definition read करते हैं, this is the center is a point inside the circle from which all points are equidistance. Now moving on to the second thing, that is the radius of the circle. It is the distance of the center to any point on its boundary. Now we will see it through the diagram. Like if this point O is the center of the circle, as I have told you before, so is pe is point ko hum agar is circle ki boundary ke kisi bhi point ke saath mein join karte hain, to this is the radius of the circle. So, यहाँ पे जैसे अब हम इस डायग्राम में देखते हैं, this is the center of the circle and मैं इसको किसी भी पॉइंट के साथ में ज्वाइन कर रही हूँ, तो I will get the radius of the circle. जैसे मैंने यहाँ पे ड्रॉ करके दिखा रखा है, like this, मैं सेंटर को किसी भी पॉइंट के साथ में ज्वाइन करूँ और वो रेडियस की जो लेंथ होगी वो ओवरऑल इक्वल ही रहती है बिकॉज द सेंटर से सारे ही पॉइंट इक्विडिस्टेंस होते हैं. Moving on to the third thing, that is the diameter of the circle. Diameter is the length of any line segment joining two points on the circle, and the only one condition is it must pass through the center of the circle. Now we will see it through the diagram. Like diameter is the length of any line segment जो circle के कोई दो points को join करेगी और center से ही pass होनी चाहिए. So हम लोग इसको सेंटर से कोई भी लाइन सेगमेंट जो पास होता है, दैट इज अगर यहाँ पे ये सेंटर है, ठीक है, अगर हम इस डायग्राम में देखते हैं तो सेंटर से ये पास होती है लाइन, तो दैट इज द डायमीटर ऑफ द सर्कल. यहाँ पे जैसे हमने यहाँ पे डायग्राम भी बना रखा है, डायमीटर ऑफ द सर्कल. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट टर्म, दैट इज कॉर्ड ऑफ द सर्कल. कॉर्ड is a line segment joining any two points on the boundary of the circle. So अगर हम circle की boundary पे कोई भी दो points को join करते हैं तो we will get the chord of the circle, right? The but इसमें कोई condition नहीं है कि वो line segment जो है वो center से ही pass होना चाहिए, ऐसी कोई condition इसमें नहीं है. So कोई भी line segment हो सकती है, बस वो circle के दो points को join करने वाली हो, तो दैट इज द कोड ऑफ द सर्कल. तो अभी हम यहाँ पे डायग्राम के थ्रू देखते हैं, तो दिस इज द कोड ऑफ द सर्कल बिकॉज ये टू पॉइंट्स ऑफ द सर्कल को जॉइन कर रही है ये लाइन. लाइक कोड वन जो है उसको हम देखते हैं, तो ये दो पॉइंट्स को जॉइन कर रही है ये लाइन सेगमेंट, तो दिस इज द कोड ऑफ द सर्कल. हाउएवर डायमीटर इज द लॉन्गेस्ट कोड दैट कैन बी डिस्क्राइब्ड इन अ सर्कल. जो डायमीटर है वो भी दो पॉइंट्स को ही जॉइन करता है, ठीक है, सर्कल के, बट ये सेंटर से भी पास होता है तो इसलिए इसका पर्टिकुलरली नाम हो गया डायमीटर. बट डायमीटर इज द लॉन्गेस्ट कॉर्ड ऑफ द सर्कल क्योंकि इससे बड़ी कोई भी कॉर्ड नहीं हो सकती सर्कल के अंदर. नाउ वी विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट टर्म, दैट इज द सेकेंड ऑफ द सर्कल. इट इज द लाइन दैट इंटरसेक्ट द सर्कल एट टू पॉइंट्स ऑन इट्स बाउंड्री, बट the length of its second or this line segment can be longer than the boundary of the circle. So एक ऐसा line segment जो circle को exactly two points पे cut कर रहा है, but ये line segment जो है ये circle की boundary से लंबा भी हो सकता है. As हमने chord में पढ़ा कि
कि वो दो पॉइंट्स बाउंड्री पे ही ज्वाइन करेगी वो लाइन सेगमेंट, वो सर्कल की बाउंड्री से बाहर नहीं जा रही थी, बट सेकेंड जो है उस वो लाइन सेगमेंट की जो लेंथ है वो सर्कल की बाउंड्री से बड़ी भी हो सकती है, बट उस लाइन सेगमेंट का एक पार्ट होगा सर्कल के अंदर। अब हम इसको डायग्राम के थ्रू देखेंगे। एज इन द डायग्राम ए बी इज द सेकेंड ऑफ द सर्कल जिसका लेंथ जो है हम लोग यहाँ पे डायग्राम में देखते हैं तो ये सर्कल के लेंथ से बड़ा है, जो सर्कल के लाइन बाउंड्री से ये लाइन सेगमेंट बाहर जा रहा है, बट ये सर्कल को पॉइंट पी पे एंड पॉइंट क्यू पे कट करता है, सो दिस इज द सेकेंड ऑफ द सर्कल। इसी तरह से हम सेकेंड डायग्राम में देखते हैं तो ये लाइन सेगमेंट जो एरो मैंने मार्क कर रखा है एंड द अनदर लाइन सेगमेंट, ये दोनों ही सर्कल को टू पॉइंट्स पे कट कर रही है, बट इनका लेंथ जो है लाइन सेगमेंट्स का वो सर्कल की बाउंड्री से क्रॉस हो रहा है, सो दीज आर कॉल्ड द सेकेंड्स ऑफ द सर्कल। वी कैन से अ पार्ट ऑफ अ सेकेंड इज कॉर्ड, जो कॉर्ड होता है वो सेकेंड का ही एक हिस्सा हो सकता है, लाइक हमने यहाँ पे एग्जाम्पल में देखा ए बी इज द सेकेंड ऑफ द सर्कल, बट जो पी से क्यू तक होगा दैट इज द कॉर्ड ऑफ द सर्कल, क्योंकि वो उसकी बाउंड्री को ही टच कर रहा है ओनली, बट जो पूरा लाइन सेगमेंट है ए बी वो बाउंड्री को क्रॉस कर रहा है इसलिए वो सेकेंड हुआ, एंड जो पी से क्यू है वो कॉर्ड हुआ। देयर कैन बी मोर देन वन सेकेंड ऑफ द सर्कल, जैसे मैंने यहाँ पे आपको सेकेंड डायग्राम में दिखाया है कि जरूरी नहीं है कि इस एक सर्कल में एक ही सेकेंड हो, देयर कैन बी एज मैनी एज वी वॉन्ट टू ड्रॉ। नाउ मूविंग ऑन टू द टेंजेंट्स ऑफ द सर्कल। टेंजेंट इट इज अ लाइन विच टचेज अ सर्कल एट एग्जैक्टली वन पॉइंट, दिस लाइन नेवर एंटर्स इन टू द सर्कल और क्रॉसेज द सर्कल, सो एक ऐसा लाइन सेगमेंट जो सर्कल को एग्जैक्टली एक वन पॉइंट पे टच करेगा, एंड उसको ना तो सर्कल को क्रॉस करना है ना ही सर्कल के अंदर एंटर करना है, इट जस्ट टच, उसको टच करके पास हो जाएगा, ठीक है। सो दैट इज द टेंजेंट्स ऑफ द सर्कल। सो अभी वी विल सी इट थ्रू द डायग्राम, लाइक हेयर इन दिस डायग्राम एक्स वाई जो लाइन सेगमेंट है ये सर्कल को पॉइंट पी पे टच कर रही है, अभी पॉइंट पी पे एग्जैक्टली वन पॉइंट पे टच कर रही है, ये एक्स वाई लाइन सेगमेंट इज नाइदर एंटरिंग इन टू द सर्कल नॉर क्रॉसिंग द सर्कल, सो अकॉर्डिंग टू दिस डायग्राम पी इज द पॉइंट ऑफ टेंजेंसी, सो पॉइंट ऑफ टेंजेंसी इज द पॉइंट वेयर द टेंजेंट लाइन टचेज द सर्कल। सो वी हैव अंडरस्टूड द डायमीटर ऑफ द सर्कल, ये जो मैंने ग्रीन लाइन सेगमेंट से यहाँ पे ड्रॉ कर रखा है बिकॉज यहाँ पे सेंटर ऑफ द सर्कल है, सेंटर से जो लाइन पास होती है एंड सर्कल के टू पॉइंट्स को जो है ज्वाइन करती है, दैट इज अ डायमीटर ऑफ द सर्कल। सेंटर से सर्कल के सर्कमफेरेंस पे सर्कल की बाउंड्री पे किसी भी पॉइंट को ज्वाइन करने वाली लाइन को हम रेडियस ऑफ द सर्कल बोलते हैं। देन हमने पढ़ा कॉर्ड ऑफ द सर्कल, एक ऐसा लाइन सेगमेंट जो सर्कल के कोई भी दो पॉइंट्स को टच करता है और उसको जरूरी नहीं है कि वो सेंटर से ही पास हो, कहीं पे भी हो सकता है इसकी बाउंड्री पे, तो दैट इज अ कॉर्ड ऑफ द सर्कल। सेकेंड इज अ लाइन सेगमेंट जो सर्कल की बाउंड्री से बड़ा हो सकता है बट वो सर्कल को क्रॉस करेगा एनी टू पॉइंट्स, ठीक है, तो दैट इज द सेकेंड ऑफ द सर्कल, वो हमने कवर कर लिया। देन हमने कवर किया टेंजेंट, टेंजेंट इज अ लाइन सेगमेंट जो सर्कल को एग्जैक्टली वन पॉइंट पे टच करेगा, तो दैट इज द टेंजेंट। सो वी हैव अंडरस्टूड डायमीटर, रेडियस, कॉर्ड, सेकेंड एंड टेंजेंट। नाउ वी विल सी व्हाट इज अ सर्कुलर रीजन। सर्कुलर रीजन इट इज अ रीजन विच लाइज इनसाइड द सर्कल, सो सर्कल की ये जो बाउंड्री है जो हमें ब्लैक कलर की यहाँ पे नजर आ रही है, इस पूरी बाउंड्री के अंदर जो ये हमारा पूरा ब्लैक वाला पोर्शन है दैट इज द सर्कुलर रीजन, जो सर्कल की बाउंड्री के अंदर पूरा का पूरा एरिया कवर हो रहा है, पूरे की पूरी जो जगह घेर रहा है वो दैट इज अ सर्कुलर रीजन। मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट स्टेप ऑफ दिस वीडियो, दैट इज वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड द आर्क ऑफ द सर्कल। आर्क क्या होती है, दैट इज इट इज द सिंपल पार्ट ऑफ द बाउंड्री ऑफ द सर्कल एंड इट इज अ पोर्शन ऑफ द सर्कमफेरेंस ऑफ द सर्कल।
सर्कमफेरेंस सर्कल की बाउंड्री को ही हम लोग बोलते हैं। सो एक सर्कल की बाउंड्री पे कोई पोर्शन जो है, कोई उसका बाउंड्री का एक हिस्सा, दैट इज द आर्क ऑफ द सर्कल। सो एज इन द डायग्राम, जो ये पूरा ब्लू पोर्शन से है, ये पूरा हमने सर्कल ड्रॉ कर रखा है, एंड इसमें यह जो रेड पोर्शन से मार्क्ड है, दैट इज उस सर्कल के बाउंड्री का एक पार्ट है ये सिर्फ। तो दिस इज द आर्क ऑफ द सर्कल। सो यहाँ पे एक सर्कल के बाउंड्री पे एक पोर्शन जो होगा, दैट इज द आर्क ऑफ द सर्कल, ये जो हमने यहाँ पे मार्क कर रखा है, ठीक है। सो अब यहाँ पे जो आर्क्स है, दीज आर ऑल्सो ऑफ टू टाइप्स, मेजर आर्क एंड माइनर आर्क। जो छोटा सा हिस्सा होगा, दैट इज द माइनर आर्क। जो बड़ा वाला पोर्शन होगा, लाइक ये जो ब्लू वाला पोर्शन है, दैट इज द मेजर आर्क ऑफ द सर्कल। सो नाउ वी विल अंडरस्टैंड व्हाट इज सर्कमफेरेंस ऑफ द सर्कल। सर्कमफेरेंस इज नथिंग बट द कंप्लीट बाउंड्री ऑफ द सर्कल। लाइक इन दिस डायग्राम, ये जो कंप्लीट बाउंड्री है सर्कल की, दिस इज नथिंग बट सर्कमफेरेंस ऑफ द सर्कल। नाउ सेमी सर्कुलर आर्क क्या होती है? आर्क के बारे में अभी हमने पढ़ा कि आर्क इज नथिंग बट द पार्ट ऑफ द बाउंड्री। बट अगर एक आर्क जो सर्कल को एग्जैक्टली टू हाफ्स में डिवाइड करती है, तो दैट आर्क इज द सेमी सर्कुलर आर्क ऑफ द सर्कल। वी विल अंडरस्टैंड व्हाट इज द सेक्टर ऑफ द सर्कल। सेक्टर द पार्ट ऑफ द सर्कुलर रीजन enclosed by an arc of the circle and its two radius is the sector of the circle. So like here in this diagram, जो हम लोगों ने circle यहाँ पे draw कर रखा है, इसमें जो यहाँ पे minor arc है वो ये वाली है। इसमें अगर हम इस arc को circle के दोनों radius के साथ में join कर देते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे diagram के through show कर रखा है, तो जो यहाँ पे मेरे को part मिलता है circle का, ये पूरा पार्ट इज द सेक्टर ऑफ द सर्कल। दिस इज द पार्ट ऑफ अ सर्कुलर रीजन विच इज एनक्लोज्ड बाय एन आर्क। जब हम इसको रेडियस के साथ में जॉइन करते हैं, तो ये जो पूरा हिस्सा कवर हो रहा है आर्क के, आर्क से जो फॉर्म हो रहा है, दैट इज द सेक्टर ऑफ द सर्कल। सिमिलरली जैसे हमने आर्क्स में पढ़ा था, देर आर टू टाइप्स ऑफ आर्क्स, मेजर आर्क एंड माइनर आर्क। सिमिलरली दो टाइप के ही सेक्टर्स भी होते हैं, मेजर सेक्टर एंड माइनर सेक्टर। सो यहाँ पे अगर हम इस डायग्राम में देखते हैं, जो सेकंड डायग्राम मैंने ड्रॉ कर रखा है, यहाँ पे जो छोटा पार्ट बनेगा छोटी आर्क से, माइनर आर्क से जो बनेगा, दैट इज द माइनर सेक्टर ऑफ द सर्कल। और जो बड़े वाला पार्ट बनेगा, ये पूरा पार्ट, दैट इज द मेजर पार्ट ऑफ द सर्कल, दैट इज द मेजर सेक्टर ऑफ द सर्कल। सो सेक्टर्स भी सर्कल के दो टाइप्स के होते हैं, वन इज मेजर सेक्टर एंड सेकेंड इज माइनर सेक्टर ऑफ द सर्कल, जो हमने यहाँ पे इस डायग्राम के थ्रू समझा है कि दिस इज द मेजर सेक्टर ऑफ द सर्कल एंड द स्मॉल पोर्शन इज द माइनर सेक्टर ऑफ द सर्कल। सो द लास्ट कॉन्सेप्ट ऑफ दिस वीडियो इज सेगमेंट ऑफ द सर्कल। सेगमेंट, दिस इज द कॉर्ड ऑफ द सर्कल, डिवाइड द सर्कल इंटू टू पार्ट्स, दीज टू पार्ट्स आर द सेगमेंट ऑफ द सर्कल। सर्कल की एक कॉर्ड जो होती है, एक लाइन सेगमेंट होता है जो इसके बाउंड्री के दो पॉइंट्स को ज्वाइन कर रहा है, वो इसे दो पार्ट्स में डिवाइड करता है। दीज टू पार्ट्स आर द सेगमेंट्स ऑफ द सर्कल। सो यहाँ पे सेगमेंट भी दो टाइप के ही होते हैं, माइनर सेगमेंट एंड मेजर सेगमेंट। माइनर सेगमेंट जो छोटा होगा एंड मेजर सेगमेंट जो बड़ा होगा। सो यहाँ पे अगर डायग्राम के थ्रू देखा जाए, सो ए एंड बी आर द टू पॉइंट्स ऑन द बाउंड्री ऑफ द सर्कल जो ज्वाइन कर रहे हैं। तो यहाँ पे सर्कल को इन्होंने दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। दिस इज द माइनर सेगमेंट ऑफ द सर्कल जो ग्रे कलर से शेड कर रखा है, एंड जो पूरा बाकी का बच गया, दैट इज द मेजर सेगमेंट ऑफ द सर्कल। सो सेक्टर में और सेगमेंट में एक यही डिफरेंस है कि सेक्टर जो डिवाइड होगा वो आर्क के थ्रू डिवाइड होगा। सो वहां पे आर्क के थ्रू डिविजन होगी, बट सेगमेंट में एक लाइन के थ्रू डिवीजन होगी और दो पार्ट्स में सर्कल जो है वो डिवाइड होगा। सो आज की वीडियो में हम लोगों ने सर्कल के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को कवर किया है। आई होप कि आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। सो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा, सो गिव इट अ थम्स अप। आप मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
Now, AimAt Shiksha signing off. Have a good day.